अस्सलाम वालेकुम प्यारे दोस्तों, उम्मीद है आप सब खैरियत से होंगे। आज आपके साथ जो मसला शेयर करना है वो है खुश्क खांसी। हम हवा में नमी की मिकदार का मौजूद न होना खुश्क खांसी का बाइस बन रहा है। खुश्क खांसी के लिए आपने करना क्या है, आपने ले लेना है खमीरा रेशम शीरा उनाब वाला और शरबत अयाज। आपने शरबत अयाज एक गिलास बनाना है डेली, दिन में 2 टाइम, और आधा आधा चम्मच दिन में 2 टाइम आपने खमीरा रेशम शीरा उनाब वाला, स्क्रीन पर दिखा दूंगा, आसानी से मिल भी जाएगा। ये इस्तेमाल से चंद दिन इस्तेमाल से खुश्क खांसी से छुटकारा हासिल होगा। अपने दूसरे दोस्तों को भी, अजीज़ों को भी ये पैगाम जरूर दे। अपना भी बहुत बहुत ख्याल रखें। शुक्रिया। अल्लाह।